okay, I will do something about the background, but not today. Okay? Hey all you awesomely blossomely people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. So in today's video, I'm just going to share one experience incident which happened to me with you all. It's a storytelling time. Yay, I'm excited. Well, if you have read the title and if you are still watching this video, you deserve. So yes, as the title says, a passenger puked on me. Yes, it happened to me. Oh my God, if I think about it, I feel so disgusted. I feel so gross. But it actually happened to me on one of my flights. And you know, I've never heard of it, I've never seen it, but I've experienced it. So I thought, let me just share it with you all. Let me also make you feel disgusted and gross about the whole situation. So yeah, let's just get started. Okay, so now I was doing this flight, which was Delhi, Dubai. So we were operating this sector. And you know, whenever we talk about Dubai flight, Delhi, Dubai, we all used to be so terrified. We used to hate doing it. But the when I say we, the whole community, crew community, they used to hate this flight. I mean, people, I don't know, they used to behave so weird and they used to be so demanding. The passengers used to be very demanding, unreasonable and all of that. Actually, her crew ke liye her passenger unreasonable hota hai. Jaise her passenger ke liye her crew rude hota hai. So yeah, that's how it is. So now this, specifically this flight used to be like a nightmare for all of us. So now वैसे भी हम लोग जैसे ही दिमाग में हमें जब पता होता था roster में अच्छा दुबई flight है तो दिमाग वैसे ही खराब हो जाता था and उसी दिमाग उसी mindset से हम जाते थे. But then when we used to see the set of crew and if they used to be the crazy ones, then जो सारे tension था वो side हो जाता था because लोग matter करते हैं. तो आपके साथ जब अच्छे लोगों काम करने वाले, so you know चीजें जो आपका आधा stress है वो वहीं खत्म हो जाता है. So yeah, that was that. So yeah, we were operating on Boeing 737. We were 5 crew. So now three were working behind and 2 were working in the forward. So now when I say behind means economy and 2 were working in the premier cabin, like the business cabin. So yeah, they were working there. So I was working in economy. I was the economy in charge, L2. So yes. So now the flight was like the usual, jaise hoti hai. किसी ने कुछ कहा आपको कैबिन में, आप गैली में जाके उसको कुछ कहते हो, ठीक है. तो इट वॉज अ नॉर्मल रूटीन, अ नॉर्मल डे. सो हम अच्छे बच्चों की तरह अपना अपना काम करते जा रहे थे. सो नाउ वी वर डूइंग द मील सर्विस. सो मील सर्विस जब आप करते हो, जब आप खाना सर्व करते हो, आप जब ड्रिंक सर्व करते हो, सो यू टेक आउट द मील कार्ट. सो नाउ मील कार्ट हमने निकाला. सो देयर वाज वन क्रू हु वाज, सो ऑफ कोर्स यू टेक आउट 2 मील कार्ट्स, लाइक sitting capacity of 156 passengers. Well, we can accommodate 156 passengers in economy. Itni seats hoti hain. So wahan pe 2 cart nikle the pehle. So pehli jo meri aatri the, unhone ek cart nikala, jo ek crew the unhone ek cart nikala. Then maine dusra cart nikala. And then mere jo ek aur crew the, he was the galley in charge. So galley is the kitchen of the aircraft. So now he was the galley person. He's the in charge. He knows kahan pe kya cheeze rakhi hain, meals kahan pe rakhi hain, kitna heat karna hai, kya karna hai. So wo sab unki headache thi. So now jab maine nikala wo card and main service kari thi, service almost khatam ho gayi thi. I was left with only one tray in my cart. One tray, okay. So now what happened, this guest, he came, okay, he was standing behind. So आपको पता चल जाता है पीछे कोई खड़ा है. सो मैं बैठी क्योंकि वो ट्रे नीचे थी, तो मैं बैठी वो निकालने के लिए ट्रे. सो उन्होंने कहा, उन्हें बस समझे, मैंने पीछे देखा कि अच्छा ही स्टैंडिंग बिहाइंड. आई टोल्ड हिम आई न्यू दैट ही वॉन्ट्स टू यूज द वॉशरूम. सो वो ऐसे उन्होंने इशारा किया. मैंने बस उनको ये बोला, सर जस्ट गिव मी 2 मिनट्स, नॉट इवन 2 मिनट्स, जस्ट गिव मी 2 सेकेंड्स. ऑलराइट. और मैं ऐसे बोल के बस हटी थी और मैंने ट्रे निकाली. एंड देन ओ माय गॉड, ओके, बहुत ड्रामेटिक लग रहा होगा आप लोगों को मेरा रिएक्शन, अभी बहुत ओवर एक्टिंग लग रहा होगा, बट जब जिस पे बीतती है ना उसको पता होता है. सो नाउ दिस गाय, ही लिटरली प्यूक्ड. And he puked on me. I was like,
कुछ पल के लिए मेरे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया, मेरे सांसों ने चलना बंद कर दिया, मेरे दिल ने धड़कना बंद कर दिया, बिकॉज इट वॉज सो आउट ऑफ नो वेयर. आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कभी भी जिंदगी में कि कोई मेरे पे प्यूक करे, बट आई वॉज सिटिंग लाइक दिस एंड दिस गाय वॉज स्टैंडिंग बिहाइंड. ऑफकोर्स ही वॉन्टेड टू प्यूक, सो दैट इज द रीजन ही वॉन्ट्स टू गो टू द वॉशरूम, बट मुझे तो पता नहीं है ना, तो मैं तो चुपचाप अपना काम कर रही हूँ. मैंने उनको कहा सिर्फ 2 सेकंड दीजिए, मुझे बस लास्ट ट्रे निकालने दो, आई विल टेक द कार्ड बिहाइंड सो दैट यू कैन गो. एंड ही जस्ट प्यूक्ड, एंड वो उल्टी भी कैसे की होगी ना, उन्होंने ओ बिकॉज मैं एकदम सामने थी उनके, ठीक है, तो उनकी भी गलती नहीं है, वो मैं उनके सामने थी, एकदम जब इंसान को उल्टी आती है तो वो कंट्रोल नहीं कर पाते ना, हम वैसे उल्टी कर गॉड. सो या सो ही जस्ट प्यूक, ठीक है, और वो जो मैं बिकॉज मैं आगे थी बैठी हुई, नीचे बैठी हुई थी, तो उन्होंने प्यूक अपना रोकने की कोशिश की होगी, तो बिकॉज उनके हाथ में भी प्यूक था, सो ही प्यूक एंड ही प्यूक ऑन मी, एंड देन ऐसे करके उन्होंने ऐसे कुछ किया होगा क्योंकि प्यूक हर जगह था, तो जो था बेचारा. एंड यू नो एंड व्हेन इट हैपेंड, मेरे जैसे आई वॉज सिटिंग लाइक दिस, तो मैं एकदम ऐसे हो गई बिकॉज इट वॉज ऑन माई बैक. Thank God to my uniform. I love my uniform. I think we used to have the best uniform. And not saying this because I worked for that airline, but it used to be the best uniform. Okay. So now it's like full sleeves, and then यहाँ तक उसका जो भी collar था, जो भी आप कहते हो, वो यहाँ तक आता था. So now and we used to wear inside. We used to wear spaghetti sort of a thing. Okay. So now that also I'm wearing. So it was just like I know something is on my back. But then I can't feel it. Like it was not on my skin, it was on my clothes. So that was but the feeling was disgusting. So I just got up like this. मैं खड़ी हुई and पहले तो जब हुआ मैंने एक लंबी सांस ली. I actually did like this. Then I got up and just then I looked at him and he was so embarrassed. Of course, because you know it is very embarrassing सबके सामने, क्योंकि लोग they are at times very insensitive, because when you're unwell of course then only you will puke, but then nobody understand, like this was there was this guy who was sitting, to jab unne puke kiya to mere upar bhi tha, unke tray pe bhi gaya tha puke, so then he's like unke khana tha uske upar, so he's like ab hum khana kaise khayenge, so he that was his reaction, theek hai, but then bichara he was very embarrassed and yeah he was very embarrassed with the whole situation. सो बेचारे को बहुत, तो मैंने उनको मेरे कार्ट से मैंने उनको पानी दिया पोर करके ग्लास में, आई गिव इट टू हिम एंड आई सेड सर यू हैव वॉट इट्स ओके, देन आई टुक द कार्ट बिहाइंड एंड देन देयर वाज द थर्ड कार्ट, बिकॉज मेरा कार्ट मिडिल में था कैबिन में, तो थर्ड कार्ट, तो वहाँ पर वो जो मेरा गैली पर्सन था ही वॉज स्टैंडिंग एंड आई टोल्ड हिम जस्ट गो इन द गैली, इज लाइक नो नो आई एम जस्ट लेफ्ट विद 2-3 डेज ट्रेस प्लीज मुझे करने दो, और किसी को अंदाजा ही नहीं क्या हो गया मेरे साथ में ना, एंड आई वाज लाइक जस्ट take the card inside the galley, and when he saw the look on my face he was like okay kuch to gadbad hai, when I went theek hai ek card gaya dusra card mera card andar rakha usne, and then I showed him my bag, he's like you oh my god ye kaise hua, maine kaha bas kya batau kiska chehra dekh ke aayi main subah, and then I told him please do me a favor mera bag upar rakha hai trolley bag please wo nikal do. So like I showed you my what's in my trolley bag, the cabin bag. So if you haven't watched, please do check it out. I will leave the link over here so that you can check. So now in that you carry extra pair of clothes, extra pair of uniform. कि कभी कोई गंदी हो जाए या इस situation के लिए. तो finally मेरे काम आ गई वो shirt. So now this shirt what I was wearing, मैंने वो हटाई. ठीक है, I changed in the washroom of course. मैंने वो हटाई, मैंने उसको वहीं छोड़ दिया. Cash bag में फेंक दिया उसे वहीं पे. Because of course को लेके धोने तो नहीं वाली हूँ मैं. और जो मेरी यूनिफॉर्म थी फिर मैंने दूसरी पहनी, एंड देन आई कंटिन्यू विद माय सर्विस, बिकॉज आई हैड टू सर्व पीपल, लाइक इट मिडल ऑफ द सर्विस आई कैन नॉट से ओ मेरे पे प्यूक हो गया, तो आई कैन नॉट कंटिन्यू विद द सर्विस, आई हैव टू डू माय जॉब. एंड द फर्स्ट थिंग व्हिच आई आस्क्ड टू दैट गाय हु प्यूक्ड ऑन मी वाज, आपने कितनी पी है सर, सच बताओ. सो यू नो दिस इज द परसेप्शन वी हैव जनरली हमारे दिमाग में, कि जब कोई उल्टी करता है, और स्पेशली जब ऐसी फ्लाइट्स होती हैं जहाँ पे अल्कोहल सर्व हो रही है, तो हमारे दिमाग में ये होता है कि उल्टी तभी करेगा जब उसने ज़्यादा पी ली है, या खाली पेट पी ली है, खाली पेट पे उसने शराब पी है, सो तभी ही विल प्यूक. ठीक है, सो दैट टाइम वी बिकम लिटिल जजमेंटल एंड यू नो थोड़े इनसेंसिटिव से हो जाते हैं. देन ही इज लाइक नहीं मैडम हमने कुछ भी नहीं पिया है, वो सुबह से कुछ खाया नहीं है ना हमने, तो इसलिए ऐसा हो गया शायद. एंड एक्चुअल में ही वॉज ऑफकोर्स उन्होंने नहीं पी थी, बिकॉज ऑफकोर्स अदरवाइज यू गेट द स्मेल.
सो मैं पी रही थी एंड आई फेल्ट सो बैड एंड लाइक ओके सर एंड ही वाज सो एम्बैरस्ड एंड लाइक इट्स ओके सर चिल होता है कोई बात नहीं आपने खाना खाया अभी हाँ मैडम अभी तो थोड़ा खाया था जो आपने दिया सो एक्चुअली उन्होंने सुबह से कुछ नहीं खाया था फिर क्योंकि क्या होता है ना बहुत सारे लोग जब ट्रैवल करते हैं दे ट्रैवल अब्रॉड सो दे कम फ्रॉम स्मॉल स्मॉल प्लेसेस विलेजेस टाउन सो दे कम फ्रॉम देयर वो मॉर्निंग में पता नहीं कब के आए होते हैं और दिन भर खाना नहीं खाते बिकॉज एयरपोर्ट में खाना बहुत महंगा मिलता है तो दे डोंट ईट सो वो दिन भर के वो भूखे थे देन फिर उसके बाद फ्लाइट पे आए दिन भर से आपका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है शुगर लेवल नीचे हो जाता है एकदम से खाना खाते हो कभी कभार हजम नहीं होता सो ऑल ऑफ दैट सो दैट एंड देन टर्बुलेंस भी होता है फ्लाइट में यू नो फ्लाइट थोड़ी ऐसे ऐसे भी जाती है सो उसकी वजह से वो सब चीज़ें मिल जाती हैं उनकी तबीयत खराब हो गई एंड उस वजह से ही प्यूट एंड ही प्यूट ऑन मी सो देन आई वाज लाइक इट्स ओके सर कोई बात नहीं सो देन आई गेव हिम लाइम सोडा मिला के यू नो नींबू पानी टाइप सोडा पानी टाइप आई गेव इट टू हिम बिकॉज जी खराब होता है ना जब आप प्यूक करते हो तो आई गेव इट टू हिम एंड देन आई कंटिन्यू विद माई सर्विस सर्विस खत्म किया उनको दोबारा खाना दिया क्योंकि जो खाना खाया था वो तो बाहर निकल गया ना तो आई गेव हिम सब ने बनाकर मील एंड देन ही हैड हिज मील एंड देन पीपल वर लाइक द गेस्ट वर लाइक दैट यू हैंडल द सिचुएशन रियली नाइसली दे अप्रिशिएटेड फॉर माई वर्क बट देन या आई वॉज डिस्गस्टेड बट देन आई वॉज नॉट रियली अपसेट अबाउट द होल दिस थिंग Because see, it was very unusual and it was very unexpected, unfortunate thing to happen. But then it's okay, yaar. मतलब कोई जानबूझ के ये चीजें नहीं करता है. But जो what was weird, what I felt was weird, was the reaction of other people who were there. They were so insensitive, and you know, उनको इस तरीके से देख रहे थे. Of course, you cannot be like when someone pukes, तो मुंह बनता ही है. You cannot be like oh, कोई नहीं मैं साफ कर देती. No, it's not like that. You will be disgusted with the whole. Whatever incident or episode, but then it's okay, yaar. मतलब मेरे ऊपर हुआ मैंने तो मुंह नहीं बनाया आप लोग इतना react क्यों कर रहे हो but then that's how people are. They are very insensitive. मतलब ये चीज मुझे पता चली है flying कर करके कि जब अगर आप तबीयत भी खराब हो किसी की आप medical emergency भी handle कर रहे हो तो लोगों को उसी time पे चाय coffee या coke चाहिए होता है ठीक है और then somebody puked because he was unwell तो भी लोगों को ये सब चीजें बोलनी होती तो then it's very. But then I have to give shout out for my crew who were really proactive. Firstly, they didn't know what happened, but then when I went, so then the crew who was सबसे आगे. She went ahead proactively. She went ahead. She got the newspapers और उसने वहाँ पे बिछा दिए. And जितना she could the tables and she cleared the dirty trays and जितना she could clear the table in the area and then she sprayed the air freshener so that जो और लोगों ने uncomfortable feel ना हो. So you know she was very proactive and she did everything. So by the time I changed and I came out in the cabin for my service, everything was already done, sorted. And then my tour, he was also very nice. उनकी भी थोड़ी तबीयत खराब थी बट स्टिल ही मैनेज्ड द होल सिचुएशन वेरी नाइसली सो आई हैड रियली अमेजिंग सेट ऑफ क्रू विद मी अमेजिंग सेट ऑफ पीपल हु वर देयर एंड हु हेल्प मी इन दैट सिचुएशन विच वॉज रियली नाइस लाइक व्हेन यू से टीम वर्क यहाँ पे टीम वर्क आता है जहाँ पे मुझे किसी को बताना ना पड़े कि आपको ये करना है जहाँ पे अपना बिकॉज सी एवरीबडी इज ट्रेंड ऑन द सेम लेवल सो एवरीबडी नो व्हाट दे आर सपोज टू डू सो व्हेन यू सी दैट सम सर्टन थिंग्स आर डन दैट जिसकी तबीयत खराब है उसका हैंडल कर लिया सिचुएशन उसको दवा दे दी सब हो चुका है तो क्या नाउ दिस मेस इज देयर सो आई हैव टू टेक केयर ऑफ द मेस राइट नाउ विच शी डिड रियली नाइसली एंड देन माय क्रू ही वाज आल्सो वेरी नाइस एंड सपोर्टिव सो या दैट वाज द होल थिंग विच हैपेंड टू मी एंड या इट व्हेन आई थिंक अबाउट इट इट्स फनी आल्सो इट्स ग्रोस बट या आई थॉट लाइक यू नो इट शुड आई जस्ट फेल दैट आई शुड जस्ट शेयर दिस फनी सॉर्ट ऑफ इंसिडेंट्स विद यू ऑल एंड या I hope you laughed and you felt gross also because main akeli kyun feel karu so yeah that's all for this video I hope you sort of like this video if you did so make sure you give this video a big thumbs up subscribe to my channel press the bell icon next to subscribe button so that you will be notified next time I upload a video and if you want to know more about these crazy incidences which happened to me during my flying days So let me know. I will make more such storytelling types videos for you all. And yeah, that's all for today. I hope to see you until next time. Take care.